बेटी मैं लड़के का फोटो सेंड करती हूँ, फोटो देख लेना और उससे मिल भी लेना। आखिर कब तक तुम ऐसे रहोगी? अरे ये तो कार्तिक है, ये यहाँ क्या कर रहा है? दोस्तों ये कार्तिक है और इससे मेरा डिवोर्स हो चुका है। फिर मैं कार्तिक के पास जाती हूँ। यहाँ क्यों आई हो? तुम यहाँ बैठे दिखे तो सोची तुमसे मिलती चलूं। अच्छा तो ये बात है। ये लीजिए सर मेन्यू। और बताओ तुम्हारे लिए क्या ऑर्डर कर दूं? नहीं कार्तिक, मैं यहाँ खाने के लिए नहीं आई हूँ। ठीक है फिर अपना हाल चाल बताओ। वैसे मेरा हाल चाल ठीक है, तुम अपना बताओ। मेरा हाल जानकर क्या करोगी? मैं अपने हाल पर ठीक हूँ। आइए दोस्तों डिवोर्स की थोड़ी सी स्टोरी बताता हूँ। अंजलि मेरी बात सुनो, तुम ऐसा नहीं कर सकती हो। कार्तिक मैं पहले ही बोल चुकी हूँ कि मैं अब तुम्हारे पास नहीं रहूंगी। आखिर क्यों नहीं रहोगी? सच्ची कहूँ तो अब मैं तुमसे बोर हो चुकी हूँ और अब मुझे तुम्हारे साथ बिल्कुल भी नहीं रहना है। कार्तिक मैं अपनी बाकी जिंदगी अकेले बिताना चाहती हूँ। दोस्तों यही बात कहकर अंजलि